सब्सक्राइब करें टुडे न्यूज 24/7 को और दबाएं इस बेल आइकन को। इंग्लैंड के एक शहर में फ्रेंच मैस्टिफ ब्रीड के एक डॉग के फोटोज सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। ये डॉग एक कॉमिक कैरेक्टर की तरह दिखता है। हाल ही में इसकी नई मालकिन ने सोशल मीडिया पर इसके फोटोज शेयर किए हैं। इस डॉग का नाम है मैडी, जिसे इसके पिछले मालिक ने घर से निकाल दिया था। इसके बाद इसे एनिमल वेलफेयर सेंटर ने पाला। एनिमल वेलफेयर सेंटर ने इसके बाद सोशल मीडिया पर इस डॉग को लेने के लिए लोगों को ऑफर दिया। इस डॉग को ऑनलाइन देख डोनहूस नाम की महिला की खुशी का ठिकाना नहीं था, क्योंकि ये बच्चों की कॉमिक्स के कैरेक्टर ग्रफलो की तरह दिख रहा था। इसके ग्रफलो की तरह ही नीचे का जबड़ा और दांत बाहर की ओर थे, जिससे ये बेहद क्यूट नजर आता है।